गाइस ये इनोवा है, वी मॉडल इनोवा। इसमें इंजन नॉइज आ रहा है तो मैं चेक करूँगा। इसका पहले ड्राई बेल्ट निकालूँगा, ड्राई बेल्ट निकाल के सारे पुल्ली को चेक करूँगा, वाटर पंप का है या एसी कंप्रेसर का है, चेक करूँगा नॉइज। एसी ऑन करो। एसी ऑन करो, एसी चालू करो, एसी। गाइस एसी ऑन करेगा तो आवाज़ इसका नॉइज बढ़ रहा है, तो नॉइज को इंक्रीज कर रहा है। किसका फोटो? मेरा गाड़ी की पूरा इंजन। आपका फोटो आना चाहिए। तो गाइस अभी वी मॉडल इनोवा, इसमें इंजन नॉइज आ रहा था, तो अभी मैं बेल्ट निकाल दिया, बेल्ट निकाला हूँ। और बेल्ट निकाल करके सारी पुल्ली को चेक करूँगा, इसमें नॉइज कहाँ से कौन सी पुल्ली की वायरिंग गया है। तो गाइस अभी थोड़ा नज़दीक लो। तो गाइस अभी ये भी ओके है और वाटर पंप भी ओके है, और नीचे का टेंशनर भी ओके है, ये आइडलर है सर, आइडलर भी ओके है। तो इसमें एसी कंप्रेसर का जो वायरिंग है वो गया है, देखो इसमें जाम हो रहा है, ये आवाज़ कर रहा है। तो अभी मैं दिखाऊंगा कि इसमें नॉइज नहीं आएगा। गाड़ी स्टार्ट करो, जाओ गाड़ी स्टार्ट करो। अरे बेल्ट देखो, बेल्ट। तो गाइस अभी नॉइज नहीं आ रहा है, इसमें एसी कंप्रेसर का वायरिंग गया हुआ है, तो एसी कंप्रेसर का वायरिंग रिप्लेस करने वाला हूँ इसका। तो ये एसी वाले को दूंगा और एसी का कंप्रेसर का वायरिंग रिप्लेस करके दूंगा। अभी कुछ मूवमेंट नहीं हो रहा, ओनली क्रैंक शाफ्ट मूवमेंट कर रहा है। क्रैंक शाफ्ट का फुल्ली आपको दिखाऊंगा, वो मूवमेंट हो रहा है। बंद करो गाड़ी।